सरकार ने कोडिन नियुक्त कफ सिरप पर जीरो टॉलरेंस अपनाते हुए 128 एफआईआर, बड़े स्तर पर बरामदगी और आईजी स्तर की एसआईटी का गठन कर कड़ी कार्रवाई शुरू कर दी है। उत्तर प्रदेश में कफ सिरप के नेटवर्क पर शिकंजा कसने के लिए योगी सरकार ने एसआईटी का गठन कर दिया है ताकि इस नेटवर्क के सिंडिकेट का पता लगाया जाए। योगी सरकार की कोडीन कफ सिरप पर जीरो टॉलरेंस तेज कार्रवाई। कोडीन युक्त सिरप को लेकर जिस तरीके से लगातार अलग अलग जगहों से जो शिकायतें सामने आई और उसके बाद शासन प्रशासन जिस तरीके से सख्त हुआ है, अब इसकी जांच पूरी तरीके से एसआईटी को दे दी गई है। कई जगहों पर यह देखा जा रहा है कि इसमें अलग अलग विभागों की संलिप्तता पाई जा रही है। अलग अलग जो लोग हैं, अलग अलग क्षेत्रों के जो पाए जा रहे हैं, अंतर जनपदीय और अंतर्राज्यीय जो लोग हैं इसमें इन्वॉल्व पाए जा रहे हैं। तो ऐसे में इन सभी को एक जगह पर पूरी तरीके से इनकी जाँच की जा सके और जो पूरी तरीके से इसमें अपराधी हैं उनको सजा दी जा सके, इसके लिए अब उत्तर प्रदेश शासन ने एक एसआईटी का गठन कर दिया है। एसआईटी की गठन में जहां पर LR कुमार की अध्यक्षता में पूरी एसआईटी गठित की गई, वहीं पर 2 सदस्य बनाए गए हैं। वाराणसी में एक विशेष टीम ने मंगलवार को रामनगर थाना क्षेत्र के सुजाबाद क्षेत्र स्थित एक गोदाम पर छापा मारा। लगभग 60 लाख रुपए कीमत की कोडीन युक्त कफ सिरप की 30,000 शीशियां बरामद की। ये कफ सिरप मामले में वाराणसी कमिश्नरेट में एक एसआईटी गठित हुई थी। उस एसआईटी के नेतृत्व में आज थाना रोहनिया और थाना रामनगर की संयुक्त टीम द्वारा एसीपी कोतवाली के नेतृत्व में थाना रामनगर में एक छापा मारा गया था, जिसमें भारी मात्रा में ये कोडीन युक्त कफ सिरप बरामद हुई है। लगभग 30,000 शीशियाँ बरामद हुई हैं, जिसका अनुमानित कीमत है लगभग 60 लाख का है। और ये ज्ञात हुआ है कि जिस ज़मीन पर ये अवैध गोडाउन चलाया जा रहा है, ये मनोज कुमार यादव के नाम से रजिस्टर्ड है, जो शुभम जायसवाल का करीबी है। और ये भी ज्ञात हुआ कि ये टोटो चार्जिंग स्टैंड की बहाने में, ये आड़ में यहाँ अवैध गोडाउन चलाया जा रहा है। उत्तर प्रदेश के राजनीतिक गलियारों में जिस कफ सिरप के कांड ने भूचाल ला दिया है, जिस कफ सिरप कांड ने एक बाहुबली नेता का नाम उछालने पर सियासी जंग छेड़ दी है, उस कफ सिरप के उलझे तारों को सुलझाने के लिए पुलिस और प्रशासन ने जांच के दायरे को बढ़ा दिया है। कफ सिरप से जुड़े गुनहगारों को सजा दिलाने के लिए योगी फोर्स ने पूरी ताकत लगा दी है। शुभम जायसवाल को लेकर अमित सिंह टाटा और उनके गुर्गों की लिस्ट तैयार की जा रही है। कफ सिरप के गुनहगारों की कुंडली खंगाली जा रही है। तो जांच के दायरे में शामिल लोग फर्जी फर्म स्टॉकेज और सुपर स्टॉकेज की ही नहीं, बल्कि वो दवा दुकानदार भी हैं जो इस रैकेट की आड़ में नशे की खेप की सप्लाई कर लोगों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ कर रहे थे। कफ सिरप की सिंडिकेट का योगी सरकार परत दर परत खंगालने लगी हुई है, लेकिन विपक्ष इस पर सियासत करने से नहीं चूक रहा। कफ सिरप का मामला है, सामान्य घटना हो तो बुलडोजर तैयार रहता था। इधर कफ सिरप का इतना गंभीर मामला हुआ जिसमें बड़े लोगों की जान गई, सब बीजेपी के लोग शामिल हैं। सुनने में आ रहा है जो बुलडोजर इन्होंने खरीदे थे उसके ड्राइवर भाग गए, बुलडोजर की चाबी खो गई है, कहीं कुछ नहीं हो रहा। कोडीन युक्त कफ सिरप को लेकर लगातार बड़े खुलासे हो रहे हैं। इस बीच शुरुआती जांच में जो जानकारी मिली है वो हैरान कर देने वाली है। मामले की छानबीन में पता चला कि ये सिरप एक आम दवा की तरह है, लेकिन इसका इस्तेमाल सालों तक नशे के तौर पर हो रहा था। पश्चिमी यूपी के रास्ते उत्तर प्रदेश से बांग्लादेश तक अवैध कफ सिरप का कारोबार फैला हुआ था। सूत्रों के मुताबिक पंजाब में नशे के रूप में ये कोडीन युक्त कफ सिरप पॉपुलर हो गया था और इसके मार्केट का नया अड्डा पश्चिमी यूपी बना। इसके अलावा कोडीन युक्त सिरप के कालाबाजारी में इस्लामी कनेक्शन भी सामने आया। जांच में सामने आया कि मुस्लिम बहुल इलाकों में शराब के विकल्प के तौर पर इस कफ सिरप को बेचा जा रहा था। मुस्लिम बहुल देशों के शराब के विकल्प के रूप में कफ सिरप की तस्करी की गई। कफ सिरप मामले में मेरठ का वसीम, आसिफ, शुभम जायसवाल किंग पिन माने जा रहे हैं। वही मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल का सबसे खास आसिफ बताया जा रहा है, जो बांग्लादेश इलीगल ड्रग ट्रेड में शामिल रहा। वही गौरव जायसवाल और विशाल मल्होत्रा नाम के लड़के पूरे सिंडिकेट का ट्रांजैक्शन हैंडल करते थे। विपक्षी नेताओं के बैंक ट्रांजैक्शन से भी गौरव विशाल का कनेक्शन सामने आया है। पुलिस इन सभी की कॉल डिटेल्स खंगाल रही है। इसके अलावा विपक्षी नेताओं के खातों से ट्रांजैक्शन की मैचिंग की जा रही है। बता दें कि अभी तक इस मामले में कई गिरफ्तारी हो चुकी है और कई लोग हिरासत में लिए गए। इस जांच के बीच मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल ने वीडियो भी सोशल मीडिया पर शेयर करते हुए खुद को बेकसूर बताया था।
उसने सीएम योगी आदित्यनाथ से निष्पक्ष जांच की गुहार लगाई। इसके अलावा इस सिंडिकेट में बाहुबलियों का भी एक्शन सामने आया। जौनपुर के पूर्व सांसद और बाहुबली धनंजय सिंह की शुभम जायसवाल और अमित टाटा के साथ तस्वीरें सामने आई थी। ब्यूरो रिपोर्ट, हिंदी खबर। तो चलिए बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम जानकारी के लिए देखते रहिए हिंदी खबर। नमस्कार।